मध्य प्रदेश मानसून 2019 की लाइव अपडेट। मध्य प्रदेश के इन जिलों में भारी बारिश की चेतावनी मौसम विभाग द्वारा जारी की है। तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब न्यूज़ चैनल में। मैं हूं आपका ज्ञान मित्र कुलदीप पांडे। दर्शकों, आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं मध्य प्रदेश के मानसून 2019 की लाइव अपडेट के विषय में। तो क्या आप जानकारी जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखें, और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इस तरह का अपडेट न्यूज़ मध्य प्रदेश में सबसे पहले प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन दबा दें, जिससे इस तरह का अपडेट न्यूज़ आप तक तुरंत पहुँच पाए और आप उनसे लाभान्वित हो सके। चलिए दोस्तों, अपना आज शुरू करते हैं। आज का विषय जान लेते हैं पूरे अपडेट को विस्तार से। दोस्तों, मध्य प्रदेश में एक बार फिर अच्छी बारिश का दौर शुरू हो गया है। मध्य प्रदेश में इस वर्ष मानसून में 1 जून से 7 अगस्त तक 13 जिलों में सामान्य से अधिक, 28 जिलों में सामान्य एवं 10 जिलों में सामान्य से कम वर्षा हुई है। सर्वाधिक वर्षा भोपाल जिले में और सबसे कम वर्षा सीधी जिले में दर्ज की गई है। सामान्य से अधिक वर्षा वाले जिले हम आपको कल भी बता चुके हैं, एक बार फिर से हम रिपीट कर देते हैं। मंदसौर, नीमच, रतलाम, झाबुआ, शाजापुर, सीहोर, खंडवा, राजगढ़, आगरमालवा, बुरहानपुर, इंदौर और रायसेन जिले हैं जिनमें सर्वाधिक वर्षा हुई है। वही सामान्य वर्षा वाले जिलों की बात करें तो भिंड, बड़वानी, अलीराजपुर, मुरैना, धार, सिंगरौली, अमरिया, नरसिंहपुर, उज्जैन, होशंगाबाद, गुना, मंडला, शिवपुरी, डिंडोरी, दतिया, दमोह, श्योपुरकला, देवास, हरदा, रीवा, अशोकनगर, खरगोन, बैतूल, टीकमगढ़, ग्वालियर, जबलपुर, सतना और विदिशा हैं। और यदि हम बात करें कम वर्षा वाले जिलों की तो अनूपपुर, सागर, सिवनी, छतरपुर, कटनी, पन्ना, बालाघाट, छिंदवाड़ा, शहडोल और सीधी जिले में सामान्य से भी कम वर्षा दर्ज की गई है। 3 सिस्टम करा रहे हैं बरसात। दोस्तों, मध्य प्रदेश में बुधवार को सुबह से रात तक कई इलाकों में अच्छी बारिश हुई है। बारिश का यह सिलसिला लगातार आगे भी जारी रहने की संभावना है। राज्य में 3 सिस्टम सक्रिय हैं, जिसके कारण मध्य प्रदेश में झमाझम बरसात का दौर शुरू हो गया है। बंगाल की खाड़ी में बना अब दबाव का क्षेत्र गहरे अब दबाव के क्षेत्र में तब्दील होकर बालासोर पर सक्रिय हो गया है। इसके अतिरिक्त मानसून ट्रफ एक फिर नौगांव से होकर गुजर रहे हैं। इसके अतिरिक्त उत्तर पश्चिमी मध्य प्रदेश पर एक ऊपरी हवा का चक्रवात बना हुआ है। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक गुरुवार शुक्रवार को बरसात के क्रम में और तेजी आएगी। वहीं अगले 24 घंटे में प्रदेश के 28 जिलों में भारी और कहीं कहीं अति वर्षा की चेतावनी दी गई है। बात कर लेते हैं इन जिलों में हाई अलर्ट पर है मौसम विभाग के। दोस्तों, आपको बता दें मध्य प्रदेश के जिले हाई अलर्ट पर हैं। मौसम विभाग के मुताबिक अनूपपुर, डिंडोरी, उमरिया, शहडोल, कटनी, जबलपुर, मंडला, बालाघाट, छिंदवाड़ा, सिवनी, सागर, दमोह, रायसेन, विदिशा, सीहोर, होशंगाबाद, बैतूल, हरदा, अलीराजपुर, झाबुआ, बड़वानी, धार, नीमच, मंदसौर, राजगढ़, गुना, श्योपुर और अशोकनगर जिले में भारी बारिश के साथ ही कुछ स्थानों पर अति भारी वर्षा हो सकती है और जारी वहाँ पर वर्षा हो सकती है। यहाँ तेज बारिश के यहाँ हुई तेज बारिश। दोस्तों, मंगलवार को बुधवार को कई स्थानों पर अच्छी बारिश हुई है। वहीं रायसेन जिले के बेगमगंज स्थित एक नदी के तेज बहाव में बुधवार को एक महिला बह गई, जिसका अब तक पता नहीं चल सका है। इसकी खोजबीन जारी है। देवरी थाला दिखावन मार्ग पर रोहियार नाले में रोणा गांव के निवासी भीम सिंह लोधी ट्रैक्टर धोते समय तेज बहाव वाले नाले में बह गए हैं। बिना सिफाइनरी की कैंटीन में काम करने वाले कृष्ण कुमार रजक की नाले में बहने से मौत हो गई। इस प्रकार तमाम जगह पर हानियां देखने को मिली। आइए अब जान लेते हैं कहां पर कितना गिरा, पानी के विषय में कितने। तो इस विषय में आपको बता दें, मौसम विज्ञान केंद्र के मुताबिक बुधवार को सुबह 8:30 बजे से शाम 5:30 बजे तक पंचमढ़ी में 93, उज्जैन में 35, शाजापुर में 37, श्योपुरकला में 26, बैतूल में 25, रतलाम में 21, नौगांव में 18, जबलपुर में 18, भोपाल में 13.9, ग्वालियर में 13.6, सीधी में 13, सागर में 13, इंदौर में 12.6, दमोह में 12, उमरिया में 8 मिलीमीटर पानी गिरा है, जिसको कि हमने आपको लगातार लाइव अपडेट बताया है। हम इस प्रकार से लगातार लाइव अपडेट बनाए हुए हैं मौसम विभाग पर। जैसे कुछ भी नया अपडेट आएगा हम सबसे पहले आपको सूचित करेंगे। आशा करते हैं दर्शकों आपको हमारा आज का विषय बस पसंद आया होगा। यदि पसंद आया तो लाइक करें और अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें, ताकि सभी जानकारी से लाभान्वित हो सकें। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इस अपडेट न्यूज़ मध्य प्रदेश में सबसे पहले प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन दबा दें, जिससे इस तरह का अपडेट न्यूज़ आप तक तुरंत पहुँच पाए और आप उनसे लाभान्वित हो सकें। दर्शकों, आज के इस वीडियो में इतना ही। हम फिर आए होते हैं नए विषय के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।